फाइनली हमारे पोलर पैरट ने अंडे दे दिए हैं। देखो, जब मैं अपने पोलर पैरट को फीड कराने आया तो मैंने देखा हमारा पोलर पैरट कुल्हड़ के पास बैठा है बहुत देर से, और कुल्हड़ के पास किसी को आने भी नहीं दे रहा। अगर कोई कुल्हड़ के पास आता है तो उसको ये मारता है और भगा देता है। ऐसा इसलिए क्योंकि इसने कुल्हड़ के अंदर अंडे दे दिए। मुझे पता था हमारी पोलर पैरट अंडे देने वाली है, लेकिन ये नहीं पता था इतने जल्दी दे देगी। अंडे देखो कैसे चिपका रखे हैं इसने कुल्हड़ के अंदर। अंडे देने के टाइम पर ये बहुत ज्यादा एग्रेसिव हो जाती है जब इसके पास कोई और भटक नहीं रहा।